जंगल में एक छोटा सा तोता रहता था। एक दिन तेज तूफान आया, पेड़ हिलने लगे, बादल गरजने लगे। सारे बड़े पक्षी डरकर अपने घोंसलों में छुप गए। पर वो छोटा तोता बोला, मैं डरूंगा नहीं। उसने अपने छोटे छोटे पंख फैलाए और बोला, मैं उड़ना सीखूंगा, चाहे तूफान ही क्यों न हो। धीरे धीरे वो आसमान में उड़ने लगा। और जब सुबह हुई तो सबने देखा वही छोटा तोता सबसे ऊंचा उड़ रहा था। सीख, मुश्किलें हमें रोकने नहीं बल्कि उड़ना सिखाने आती हैं।